यया व्याप्तमिदं सर्वं जगत्स्थावरजङ्गमं तां धेनुं शिरसा वन्दे भूतभव्यस्य मातरम्। अनंत गुणगण गंभीर सौशील्य सौकुमार्य औदार्य करुणादि गुणों के समुद्र भगवान की अनंत कृपा से ऐसे ही करुणा आदि उदारता आदि वात्सल्य आदि प्रेम की समुद्र प्रेम स्वरूपा गौ माता की कृपा से आज एक गौ माता की दिव्य कथा मैं आपके सामने लेके आया हूँ। एक बार की बात है कि एक मनुष्य ने जीवन भर पाप ही किए थे। एक दिन उसने रास्ते में जाते देखा कि एक घायल गाय पड़ी थी। पूरे जीवन भर पाप किए, पूरा जीवन पाप किए, पर एक घायल गौ माता की सेवा की। उसका सड़ा घाव था, दुर्गंध आ रही थी, कीड़े पड़े हुए थे। गौ माता के शरीर में जो घाव था उसमें कीड़े पड़े थे। उस मनुष्य को गौ माता पर बड़ी दया आई और उसने एक अंगुली से गाय के कीड़े निकाले और उसी उंगली से रोज घाव पर मलहम लगाने लगा। गौ माता के शरीर में मलहम लगाए, गौ माता के शरीर में जो कीड़े पड़े थे उनको निकाला, तो धीरे धीरे वो घाव मिट गया, दुर्गंध खत्म हो गई, गाय स्वस्थ हो गई और चलने फिरने लगी। मरने के बाद उस मनुष्य को यमपुरी में ले जाया गया। वह अपने दुष्कर्मों का स्मरण करके दुखी हो रहा था, भूख प्यास से पीड़ित था। यमराज ने पता लगाया तो उसके जीवन में सब पाप ही पाप थे। जैसे इस अधम के जीवन में भी पाप ही पाप हैं, पुण्य एक भी नहीं है। एक सत्कर्म था, अंगुली से गौ माता के कीड़े निकाले और घाव पर दवा लगाई। तो यमराज ने संतुष्ट होकर अंगुली चूसने को कहा। आदेश पाते ही उसने मुंह में अंगुली लेकर चूसना शुरू किया। अंगुली से रस भरी अमृत की धारा, दूध की धारा बहने लगी और वह जैसे उसको पीने लगा तो उसकी सारी जो भूख थी, प्यास थी, वो खत्म हो गई और वो सब पापों से मुक्त हो गया। देखिए, ऐसा महत्व है गौ माता की सेवा का। पर कदाचित जो हम जैसे अधम होते हैं वो गौ माता की सेवा भी नहीं कर पाते और पाप ही कमाते हैं, और जो भी हम सेवा करते हैं उसमें भी अहंकार रखते हैं, तो सेवा हमसे कभी नहीं बन पाती है। फिर भी हम गौ माता से प्रार्थना करें अश्रुपूरित नेत्रों से कि गौ माता हम पर कृपा करे, हम भी उनकी सेवा कर सकें। क्योंकि जितना भी हमारे जीवन में दुख हैं, कष्ट हैं, पीड़ाएं हैं, वो हमारे पापों का ही परिणाम है। हमने कोई ऐसे पाप किए होंगे तभी हमें अनेक कष्ट, अनेक दुख, अनेक पीड़ाएं आती हैं। गौ माता की कृपा से हमें गौ माता की सेवा, गौ माता का सानिध्य निरंतर प्राप्त हो, ऐसी प्रार्थना। जय गौ माता, जय गौ।